मैं तो डर गया। आ गया। हेलो पागल हो क्या की? Run. आ ले चक मैं आ गया। Run. ये क्या किया? क्या किया? ये देखिए ओए अंडा दे दिया। ये टैलेंट भी आपके अंदर? मैं तो डर गई। डर गई बहन, डर गई बहन, डर गई। मैडम ने अंडा दे दिया। अंडा पूरे पार्क में हैरानी। अंडा वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। आपके ऐसे कौन? आपने अंडा दिया? आपको शर्म आनी चाहिए। पता नहीं कहाँ से मुंह उठा के आ जाते हैं ऐसे। आपने अंडा नहीं दिया? बकवास मत करो। इट्स मैडम, इट्स योर एक्ट, इट्स योर एक्ट। शर्म आनी चाहिए आपको। पता नहीं कहाँ से मुंह उठा के लोग आ रहे हैं। What you know about rolling down in the deep when you पागल है यार की? ओ यार ओके जानू, ठीक है डन करो यार, चलेंगे। हाँ बांदरा तमाचा से आ गई है ना, बस आपको पता तो क्या करें। ओ भाई, ओए क्या हुआ? क्या हुआ? क्या क्या किया? ओ भाई कुछ नहीं किया भाई मैंने। और ये क्या हुआ यार? कुछ भी नहीं हुआ भाई। क्या हुआ? मैंने कुछ भी नहीं किया। क्या हुआ? मैंने तो नहीं किया। मैं आपकी बाइक लेके जा रहा हूँ। मैं आपकी बाइक लेके जा रहा हूँ। मैं आपकी बाइक लेके जा रहा हूँ। क्या हुआ? आपने खुद ही अंडा दिया, मैंने दिया अंडा? आप अपनी बकवास बंद करो, चले जाओ। हमारी चनों की दुकान है, आपकी मेहरबानी जरा 2-3 किलो अंडे दे दो। जाहिर आनी चाहिए आपको। ऐसे किसी को कमी। ये देखे गुच्ची की शर्ट पहनी है मैंने। घर में पापा है, मामा है, मैं हूँ। आज चलें, आपको भी लेके चलता हूँ। अच्छा आपने अंडा दिया, मैंने तो अंडा नहीं दिया। बकवास बंद करो अपनी। कैसी है गंदी हरकतें? ओए 2 दफा अंडा दे दिए, 2 दफा। वो 2 अंडे दिए। ओए होए हवेली पे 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 पे। मचाए शोर। अब भाई जा की है मसला? मैं तो कुछ नहीं किया। नहीं रखा। चल तू मैं नहीं बहन देना, किसी ने नहीं बहन देता। मैं पागल हाँ, साइको हाँ। No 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 no. की होया? वो सिर दंडा मार गया। क्यों मारे? ओए तू सिर दंडा देता। मैं तो मैं चलो पाइन चलिए। यार वो वाली मुर्गी तो नहीं जो 2 अंडे देती दिन में? बकवास बंद करो अपनी। मेरे अभी सबको बुला रहे ना यहाँ पे। यार ऐसी मुर्गी काम की है, दिन में 2 अंडे। कितना कारोबार होगा हमारा? कारोबार तो रूज पे पहुंच जाएगा। ये
तुम्हें किसी ने तमीज नहीं सिखाई है कि गर्ल्स के साथ कैसे बात करते आप लड़की हो, आप तो मुर्गी हो। मुगरी मुगरी नहीं हो आप। अंडा दिया है ओए यार, ये मेरे आपने रखा है मारना खाना मेरे से। ओ भाई आप अंडे देते हो, क्या हो गया? मेरे घर भी तेरा 5 दर्जन अंडे दे देना भैया नाश्ते में ना बड़ी जरूरत होती है। सर मैं नहीं मारिया सिर ते अंडा, मैं नहीं मारिया कसमें, मैं तो सिर ते नहीं मारिया। मरे तू नहांदा नहीं है, तेरे बाल थोड़ी सिल्की सिल्की मुलायम मुलायम हो जाएंगे। आपकी कहाँ रखे नीचे बैक साइड पे? अच्छा वो कैमरा लगा, वो कैमरा उधर। अच्छा हाथ ला दो, सॉरी दफा हो रहा। मेरी बात सुनो, हमने एक प्रैंक वीडियो शूट कर रहे थे, सॉरी वो उधर कैमरा लगाया, वो पिलर के पीछे नजर आया, लड़का नजर आ गया, हाथ दिला दो वहाँ पर। अच्छा मना नहीं करना, यूट्यूबर चैनल है, प्रैंक से नाम क्लिप यूज कर लें आपका, कर लें। आप यूज लेकिन मजाक कर रहा हूँ यार, एक मिनट यूट्यूब चैनल एक वीडियो रिकॉर्ड करो, कैमरा लगाया, वो देखो दरख्त की साइड पे वो लड़का नजर आ रहा है। सॉरी यार मैं मजाक बनता था। आपको नई पैंट ले देता हूँ, सामने कैमरा लगाया वो देखो यार ऐसे तो नहीं। आपको मैं नई पैंट देता हूँ यार, सॉरी हाथ दिला दो कैमरे में, आपको नई पैंट